सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड में यदि हम क्या करें, कोई मेटल डालें तो सल्फ्यूरिक एसिड मेटल से रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस को प्रोड्यूस करता है। किसे प्रोड्यूस करता है? हाइड्रोजन गैस। तो फ्लेम के कांटेक्ट में आने से ये पॉप साउंड देती है। कैसी साउंड देती है? पॉप साउंड। अब देखिए हम इसको यहाँ पर पॉप साउंड देखेंगे। पॉप साउंड देखने के लिए हम मैच स्टिक, कोई बर्निंग मैच स्टिक इसके कांटेक्ट में लाएंगे तो यहाँ से एक पॉप साउंड निकलेगी। देखिए ये कौन सी साउंड निकल के आई बेटा? पॉप साउंड। पॉप साउंड प्रोड्यूस होती है। यहाँ पे जो हाइड्रोजन है वो पॉप साउंड के साथ में बर्न होगी। देखिएगा अब कैसी साउंड दे रही है? पॉप साउंड।